छोड़ दो मुझे, मत ले जाओ मुझे नहलाने के लिए। देखो तुम कीचड़ में गिर गए थे, तुम्हारे पूरे शरीर पर गंदगी लग गई है, बहुत बदबू आ रहा है तुमसे। नहीं नहीं, इतनी भयानक ठंडी में मुझे मत नहलाओ, आज बहुत कोहरा है, बहुत ज्यादा ठंडी पड़ रही है। चुप कर तू बंदर, तुम्हारा पूरा शरीर गोबर से लिथड़ा हुआ है, अगर नहाएगा तभी तो तू चमकेगा। अरे वाह, अब मजा आएगा, अब वो बंदर नहाएगा इतनी कड़कड़ाती ठंड में, जरूर वो बर्फ बन जाएगा आज। मैं भी चलता हूँ, बंदर को नहाते हुए देखूंगा, बड़ा मजा आएगा। अरे कोई तो बचा लो रे मुझे नहाने से। चुप कर, तुझे कोई नहीं आएगा बचाने के लिए, आज मेरी मम्मी तुम्हें साबुन लगा के नहलाएगी। नहीं नहीं, मैं नहीं नहाऊंगा, मेरी कुल्फी बन जाएगी। चिंटू दौड़ के चल, ये बंदर बहुत बोल रहा है। हाँ जल्दी दौड़ चिंकी। बाप रे, ले गए मुझे। अरे वो सब तो दौड़ने लगे, मैं भी दौड़ता हूँ, आज बंदर को देखूंगा ठंडे पानी से नहाते हुए। चिंटू वो देख, हम आ गए, मम्मी स्विमिंग पूल में पूरा पानी भर के रखी है। क्या तुम दोनों मुझे स्विमिंग पूल में डालकर नहलाओगे? बाप रे बाप, मैं तो मर जाऊंगा ठंड के मारे। मम्मी ये देखो, मैं और चिंकी ने एक फुहर बंदर को पकड़ कर लाए हैं, अब जल्दी इसे नहला दो। बहुत अच्छा काम किए हो तुम दोनों, अब इसे पूल में ही डाल दो, मैं इसे नहलाती हूँ। अरे बाप रे, वो सब तो बंदर भाई को सीधा पूल के अंदर ही डाल रहे हैं पानी में। बंदर भाई तो जरूर आज बर्फ बन जाएगा। सीधा पूल के अंदर मत डालो रे दादा, मैं मर जाऊंगा। चल फेंक बंदर को पूल में चिंटू, फेंको। नहीं, बहुत ठंडा है पानी। चलो अब अच्छे से नहाओ पूल में। अरे दादा, बंदर भाई को कांपते हुए देखकर मुझे भी ठंडी लगने लगी है। अरे कूद क्यों रहा है बंदर, पानी के अंदर डूब के नहाओ ना। चुप पागल लड़की, तू आजा पानी में, तब तुझे पता लगेगा, समझी? मैं क्यों आऊँ, तू ही नहा। मुझे बाहर निकालो पूल में से, मैं अब और नहीं नहाऊंगा। अभी और नहाओ 1 घंटा। क्या 1 घंटा? चल अंदर चल, फिर से डूब कर नहा बंदर। 1 घंटा सुनकर कहीं बंदर बेहोश तो नहीं हो गया, पानी के अंदर ही डूब गया वो। ओहो, बंदर तो गया अब, अच्छा हुआ मैं नहीं नहा रहा हूँ इतनी भयानक ठंडी में। अरे मम्मी वहाँ देखो, वहाँ पर एक बिल्ली है, उसे भी हम पकड़ कर लाए क्या मम्मी नहलाने के लिए? हाँ जल्दी जाओ और उस बिल्ली को भी पकड़ कर लेकर आओ। चल चिंटुआ। बाप रे, वो दोनों तो मुझे भी पकड़ने के लिए आने लगे नहलाने के लिए। भागो रे दादा। अरे वाह, वो दोनों चले गए, अब केवल ये औरत ही बची है यहाँ। चल अंदर चल, फिर से डूब कर नहा बंदर। अब तू नहाएगी औरत, मैं नहीं। क्या? चल अब तू नहा पानी के अंदर घुसकर, नहीं तो काट लूंगा तुझे, समझी? नहीं नहीं, मैं नहीं नहाऊंगी, मुझे बहुत ठंडी लगती है। रुक जा बे बिल्ली, चल कर नहा ले। मैं नहीं नहाऊंगा, मुझे मत पकड़ो। मम्मी मम्मी बचाओ बचाओ मुझे, कोई नहीं आएगा तुझे बचाने के लिए बिल्ली, हम तो तुझे नहला के ही मारेंगे। अरे वाह, एक ट्रेन जा रहा है, अब ट्रेन के ऊपर चढ़कर भाग जाता हूँ, बच जाऊंगा नहाने से। चल अंदर डूब के नहा पानी में, नहीं तो काट लूंगा तुझे। नहीं नहीं, ऐसा मत करो, बहुत ठंडा है पानी, मैं क्या बोल जाऊंगी। अंदर डूबो पानी में। आज तो मैं जरूर टे बोल जाऊंगी, अब से मैं किसी भी बंदर को नहीं नहलाऊंगी।